मॉर्निंग किसान भाइयों, आज भी है मौसम खराब, बादल छाया छाया, थोड़ा थोड़ा धूप भी दिख रहा है। इसी के साथ मेरा फार्म का आज 23वां दिन कंप्लीट हो गया। हर दिन की तरह चलिए दिखाते हैं हमारे चूजा को क्या दाना देते। देखिए स्टार्टर ही अभी चल रहा है। 23वां दिन आज कंप्लीटेड हो गया है। साथ साथ चूजा का साइज देखते हैं। नोच रहा है, देखिए बदमाशी कर रहा है। देखिए 23वां दिन का चूजा लगभग साइज 950 ग्राम के आसपास है। और कल हमारे फार्म में आए थे सुपरवाइजर, बोले ठीक ठाक है, आपका फार्म तो बहुत ही अच्छा है, अभी मोटिलिटी भी कम हुआ। 1500 चूजा में 280 मोटिलिटी हुआ, फिर भी बोल रहा है बहुत अच्छा है। बारिश का मौसम की वजह, बोला आप ही को वजह आपके ही एरिया में दिए फार्म में 1500 चूजा दिए, 1500 का 1500 सारा मर गया उसका। और मेरा आपका तो बहुत अच्छा है रिजल्ट, आपका तो बचा हुआ है। शायद मेरा ये जो पुआल से बनाए थे ये इसकी वजह से बचा हुआ है। आई होप कि हमें बहुत अच्छा लगा कि हम बहुत ही सस्ता में बनाए थे और ये सस्ता का भी फ़ायदा उठ गया हमारा, क्योंकि इतना कम कॉस्ट में भी बनाए थे और हमें खुशी मिलता है कि अच्छा है। तब अभी मोटिलिटी कम है हुआ है तो समझ रहे हैं कि मौसम अच्छा रहेगा तो मोटिलिटी और कम होगा। मोटिलिटी कल बोला अच्छा लगा। उसके बाद कुछ कल मतलब एक मोटिलिटी कल हुआ है और यहाँ में 4-5 मोटिलिटी हुआ। देख रहे इतना बड़ा बड़ा साइज का मोटिलिटी हो जाता है तो अफसोस ही लगता है। तो इन लोग को बताया जा रहा किडनी प्रॉब्लम, तो किडनी प्रॉब्लम बताया जा रहा, तो किडनी के साथ हमने बोला कि एलोवेरा जूस दीजिए। एलोवेरा जूस चले दिखाते कौन सा एलोवेरा देते हैं अभी, क्योंकि आज एक चेंजिंग किए हमने, एलोवेरा चेंज किए हैं, इसलिए आप लोग को भी बता दे रहे हैं। चलिए किसान भाइयों दिखाते हैं। मेरे पापा लाए थे ये एलोवेरा, जो कि यही एलोवेरा का जूस मतलब ये कूट के देना पूरा, इसका जो अंदर में लिस टाइप रहता है वो निकाल के पानी में 1 ड्राम पानी में देंगे। अभी 100 लीटर का पानी जैसे यहाँ पे भर लेंगे पानी और इसी में दे। हालांकि 2 दिन दे चुके हैं एलोवेरा पानी और हर एक दिन बोला है, तो इससे मोटिलिटी कम होना स्टार्ट हो गया। किडनी प्रॉब्लम और लिवर प्रॉब्लम बताया था, तो बोले वो चलाइए ना ठीक हो जाए। थैंक यू किसान भाइयों, आप लोग भी ये मतलब कि उपाय कीजिएगा ताकि मोटिलिटी कम होगा। थैंक यू।